दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक बहुत ही यूनिक और स्वादिष्ट मिठाई, अदरक की बर्फी। जी हाँ, अदरक का तीखापन और बर्फी की मिठास जब ये दोनों मिलते हैं तो बनता है एक बेहतरीन कॉम्बिनेशन। चलिए बिना किसी देरी के बनाते हैं ये सर्दी, खांसी, जुकाम जैसी बीमारियों का रामबाण। अदरक की बर्फी बनाने के लिए हम सबसे पहले 200 ग्राम अदरक लेंगे और इसे छील लेंगे। इसे छीलने के बाद पानी से अच्छे से धो ले और छोटे छोटे टुकड़ों में काट ले। अब हम साफ किए हुए अदरक मिक्सर जार में डालेंगे। साथ ही 50 ग्राम उबले हुए दूध डालें और बारीक पेस्ट बना ले। अदरक को दूध के साथ पीसने का सबसे बड़ा कारण ये है कि इसके तीखापन को कम करना है, वरना आप चाहे तो सिर्फ पानी के साथ भी पीस सकते हैं। अब एक पैन में 1 टेबल स्पून देसी घी ले और थोड़ा गर्म होने दे। अब हम इसमें तैयार किया हुआ अदरक का पेस्ट डालेंगे और घी के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे। हम इसे लगभग 4 से 5 मिनट तक इसी तरह भूनेंगे ताकि अदरक का तीखापन कम हो जाए और ये खाने में और भी ज्यादा स्वादिष्ट लगे। अब हमारा पेस्ट अच्छे से भून चुका है और इससे बहुत ही अच्छी खुशबू भी आ रही है। इस स्टेज पर हम इसमें डालेंगे लगभग 300 ग्राम चीनी और इसे लगातार चलाते हुए मीडियम फ्लेम पर ध्यान से पकाएंगे। इस मिश्रण को आपको तब तक पकाना है जब तक इसकी कंसिस्टेंसी पतली और जमने वाली न हो जाए। अब ये थोड़ा गाढ़ा हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे 1 टीस्पून इलायची पाउडर और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। अब आप सोच रहे होंगे कि हमने यहाँ इलायची पाउडर का इस्तेमाल क्यों किया है। ये इसलिए जरूरी है ताकि बर्फी के अंदर जो अदरक का तीखापन है वो और भी ज्यादा कम हो सके और इलायची इसे और भी ज्यादा स्वाद देगी। अब हम इसी बीच बर्फी जमाने के लिए एक ट्रे ले लेंगे और इसमें घी लगा लेंगे। आप चाहे तो प्लेट भी ले सकते हैं। इसके अंदर बटर पेपर लगाकर ऊपर से हल्का घी और लगा देंगे। हमने बर्फी के लिए ट्रे तैयार कर लिया है। अब चलते हैं मिश्रण की ओर। जब तक मिश्रण तैयार हो रही है, आप वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें। इसमें से अब हम थोड़ा सा मिश्रण प्लेट में निकाल कर ठंडा करेंगे। अगर ये लड्डू की शेप में बन रहा है तो इसका मतलब ये है कि मिश्रण बर्फी के लिए तैयार हो चुका है। अब हम इस मिश्रण को तैयार किए हुए ट्रे में डाल देंगे और इसे चम्मच से फैला देंगे। अब हम इस मिश्रण को 5 मिनट सेट होने के लिए साइड में रख देंगे। ये मिश्रण जम चुकी है। अब हम इसे बर्फी के आकार में काट लेंगे। हमने बर्फी को कट कर लिया है। अब हम इसे सर्व करेंगे। आप इसे कांच के कंटेनर में स्टोर करके पूरे सर्दी भर खा सकते हैं और साथ ही में सर्दी, खांसी, जुकाम वगैरह से भी आप बच सकते हैं। ये लीजिए दोस्तों, ये थी हमारी अदरक की बर्फी की लाजवाब रेसिपी। और रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। हम मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।